उन्हें इतना छोटा होके सो के रखा है, उसको पूरा जगह दे के। ये पड़ोसी का पप्पी है, 3 बार यहाँ पे सो के रखा है। उना का साथ दोस्त करता है ये। आज तो मेरा रूम को हम चेंज कर दिया। पहले तो बेड स्टार्ट पे था, तो चेंज कर दिया। आज मेरा स्टडी टेबल है, डिक्शनरी, यहाँ पे एक खिड़की है। यहाँ पे मेरा स्टडी टेबल और मेरा यहाँ में कॉस्मेटिक है। यहाँ पे कपड़ा का रैक है और मेरा बेड। और यहाँ पे मेरा बच्चा दोनों उसको के रखा है। उन्हें ठंडा लग रहा है ना? कुक्कू, इसका नाम कुक्कू है। कुक्कू कुक्कू मजा लग रहा है। हाँ कुक्कू, ये उन्हें पूरा गोल होके सो के रखा है। ठंडा लग रहा है उन्हें को, उसका ब्लैंकेट ला देना पड़ेगा। ये तो मस्त से सो रहे, मस्त।